I would like to call upon the stage Ms. Priya Kothari. She is board member SAIDA. Please, a round of applause for her. She will be talking about the power of entrepreneurship. Good morning to all. Good morning. Good morning. Okay. So, first, you know, before starting the power of entrepreneurship, first I want to tell you three things which you have to take care of today. First thing is, you have to talk, but with us. Second, you have to ask so many questions which you can ask pre-lunch sessions. And third, give the answers. Who will give the answer for this, they will get a micro chocolate. So that's three things which you have to, you know, take care of this today. So let's start with, you know, so anyone can help me with what is the entrepreneurship? Entrepreneurship ka matlab kya hai? Koi answer de sakta hai? वैसे आपके पास वहाँ पे माइक है, देयर इज यू नो यू कैन जस्ट प्रेस दैट बटन सो यू कैन गिव द आंसर्स. क्या होता है एंटरप्रेन्योर? Entrepreneurship is a process of designing, launching and running a new business. Okay, that is somewhere you nearby. Some one point is should be added in that. और कोई entrepreneur का मतलब क्या होता है? अम्मा. Yes, बोलिए. The person who starts to set a business and he will give the employment to the people. Yes. Yeah. Okay, so entrepreneurship jo hota hai, it's to start something, take the initiative, you have started something and give opportunity to others also. तो इन दिस देयर आर सम यू नो स्किल्स व्हिच इज सब लोग बोलते हैं कि कुछ स्किल्स की जरूरत होती है बिजनेस स्टार्ट करने में, पर वो स्किल्स क्या होते हैं? बिजनेस स्टार्ट करने में किस चीज की जरूरत होती है? तो हम लोग उस स्किल के बारे में बात करेंगे. डाटा आईटी सेक्टर एंड लॉरीज एंड लिमिटिंग भारती सीमेंट इज आईटी सेक्टर्स महिंद्रा इज ट्रैक्टर्स एंड द टेक्नोलॉजी इज देयर. Okay. Godrej, fridges, refrigerators and ACs. So you know the products of all the, somewhere in the other. Reliance, we know the Reliance Media of the. Okay. Birla Soft is one of the major in India, like cosmetics and dresses and idea, silver and everything is there. Yeah, so you have good study there. So, you know, this is the brand which is the India's ब्रांड जो हमारे इंडिया के मेन ब्रांड्स है. आपको पता है ये बिजनेस कैसे स्टार्ट हुए थे? उन्होंने कैसे तो स्टार्ट किया होगा, दैट्स व्हाई दे रीच देयर राइट. कैसे स्टार्ट किया था बताया? ओके, सो आई गिव यू सम फोटोज हियर. वी हैव टू जस्ट टेल मी कि नंबर वन, नंबर टू, एनी वन फ्रॉम दिस, कोई किसी को जानता है फ्रॉम दिस पर्सनैलिटी? और कोई पहचान सकता है इसमें से? Yes. chocolate. Okay. So when we see the first number is around Bajaj, Bajaj Group. The number four is, which I wanted to tell, is Jashwanti Ben Papad. That is, you know, Lichar Papad. Khaya hai Lichar Papad? बहुत अच्छे से Lichar Papad सबको पसंद है, right? हमने Lichar Papad जो है ये हमारी जो जसवंती बहुत ऊपर है,
इन्होंने स्टार्ट किया था. तो पता है हिज्जत पापा स्टार्ट कैसे किया था उन्होंने? वेन जब वो उनके हस्बैंड की जब डेथ हो गई थी तो वो और उनके उनका एक बच्चा था. तो वो क्या कर रही थी कि उसके वो शी वाज स्टेइंग इन कम्युनिटी एरिया और वहाँ पे उन्होंने वो लोगों को मतलब कॉर्पोरेट को टिफिन बना के देते थे पहले कैटरिंग. उसके साथ शी स्टार्टेड विद कि मैं कुछ पापड़ का जो है ना ऐसे नॉर्मल पापड़ घर के लिए बनाती थी. तो कैटरिंग बिजनेस में उसने पापड़ देना स्टार्ट किया. वैल्यू एडेड इन कैटरिंग बिजनेस पापड़ देना स्टार्ट किया. वो पापड़ का टेस्ट अच्छा लगने लगा तो पीपल ऑर्डरिंग मोर पापड़. तो उन्होंने वो बिजनेस को पापड़ की तरफ स्विच किया. अभी कितने लोग सोचते हैं कि बिजनेस स्टार्ट करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? क्या चीज़ की ज़रूरत होती है बिजनेस स्टार्ट करने के लिए? इन्वेस्टमेंट मतलब यू वांट टू से कैपिटल. कैपिटल और आइडिया. अच्छा तो व्हाट डू यू थिंक, आइडिया इंपॉर्टेंट है कैपिटल इंपॉर्टेंट है? Everyone is given the right answer, but I don't have so many chocolates. After the session, you'll give the chocolates to all. Okay, so you know, whenever to start, कुछ start करना है, तो पहले initiate होता है आपके idea से. Capital हम लोग कैसे भी करके उसके लिए तैयार रह सकते हैं, कर सकते हैं. जैसे कि हमारे जो जसमीत बहन है, उन्होंने क्या किया, उनके पास तब capital नहीं था to start the Lichchi Papad business. तो उन्होंने obviously उनके घर पे जो ज्वेलरीज थी, अभी उस टाइम पे ऐसा था कि ज्वेलरीज पहले लोग लेके रखते थे, तो शी यूज दैट ज्वेलरी फॉर द बिजनेस. बिजनेस को स्टार्ट किया, खुद ने बनाया, फिर 10 वुमेन को एम्पावर किया, 10 से 20, 20 से 100, 100 से 300. अभी देन शी इज हैविंग अराउंड 10,000 वुमेन व्हिच इज वर्किंग फॉर द लिज्जत पापड. सो ये कैसे स्टार्ट हुआ? ये एक नॉर्मल सा आइडिया था रे, क्या था, पापड़. बट उसमें क्या चीज कंसिडर हुई थी? टेस्ट क्वालिटी, राइट. जो भी हम लोग करना चाहते हैं नॉर्मल, आप कोई भी वड़ा पाव देना चाहते हो या अपने यहाँ पे क्या खाते हैं सब लोग ज्यादा, बिरयानी. यस, बिरयानी बिजनेस. अगर हम लोग बिरयानी भी करना चाहते हैं तो उसमें किस चीज की जरूरत होती है? एक टेस्ट, क्वालिटी. ये दो चीजों पे अगर आप मतलब जो भी बिजनेस करना चाहते हो उसमें ये चीज की बहुत जरूरत होती है. तो वही हम लोग आगे बढ़ेंगे, ऐसी अलग अलग डिफरेंट स्टोरीज और कैसे उन लोगों ने स्टार्ट किया. थोड़ा सो हमने जब पहले बात की थी क्वालिटीज की जरूरत होती है, तो पहला क्वालिटी क्या है एंटरप्रेन्योर बनने के लिए? क्या लिखा हुआ है? आत्मविश्वास. आत्मविश्वास इम्पोर्टेंट है. अच्छा तो आप में से कोई ऐसा है जो अभी आगे आके एक गाना गा सकता है? एनीवन सिंग कर सकता है? कोई भी गाना आ जाओ वहीं पे कर सकते हो. नो प्रॉब्लम, यू हैव माइक. आत्मविश्वास क्या होता है? अराउंड 60, 35, 40 लोग हैं
उसमें से किसी एक बंदे ने आत्मविश्वास दिखाया और गाना स्टार्ट गाया. उसमें बदले में ठीक है, he got the chocolate, but he showed the confidence. यही चीज होती है कि हम जब बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको आपकी आइडिया के ऊपर एक कॉन्फिडेंस होना बहुत जरूरी है. ये जो स्किल है वो हमें लेके जाती है हमारे प्रगति की ओर. तो पहल करने के लिए ये स्किल इम्पोर्टेंट है कि यू शुड बी कॉन्फिडेंट अबाउट योर आइडिया. लोग क्वेश्चंस पूछते हैं, माइट भी हमारे आइडिया गलत भी हो सकता है. हम लोग जो सोचते हैं वो आइडिया सही है ऐसा भी नहीं है, बट उस आइडिया को आगे लेके जाने के लिए हमें किस चीज की जरूरत है, क्या बोलते हैं इसको? यस, तो वन इज द क्वालिटीज. यस, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सेकेंड क्वालिटी, दैट इज क्या है? जोखिम उठाना. जोखिम उठाना ये चीज ऐसी है जिसमें आपको रिस्क लेना होता है. रिस्क इस चीज में लेना होता है कि मैंने मुझे आज बिजनेस स्टार्ट करना है और मेरा जो जॉब है मैं मुझे छोड़ना पड़ना वाला है. तो ये हमें रिस्क लेना बहुत जरूरी होता है. आपके अलग अलग स्टेजेस में लाइफ में देयर विल बी शुड बी अ रिस्क. तो ये एक क्वालिटी जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए. Now, what is the next quality? अवसरों की तलाश. ये क्वालिटी जो है वो एंटरप्रेन्योर में बहुत जरूरी होती है. अवसरों की तलाश का कोई बता सकता है मतलब क्या हो सकता है? बताइए. चॉकलेट मिलेगा. यस, माइक माइक. अपॉर्चुनिटी लाइक इफ यू आर फाइव सेलिंग अ फिश. And to look for the people where Kerala is lean and where Bengal is lean, in that area I will go an opportunity and sell. Instead of going to the Brahmins and selling fishes, I will go directly to the Kerala and sell the fish. Exactly. You have given the right example for this. You give the chocolate mela ke liye. Yes. But So opportunity ki talash jo hai na, opportunity hamare paas bhag ke nahi aane wale hai. Haan, maine yahan pe mera business start kiya. अभी मेरे पास आ जाओ. लोग आएंगे ऐसे आते हैं. लोग मैंने बिजनेस स्टार्ट किया एक एरिया में और मैं एक्सपेक्ट करती हूँ, जैसे कि अभी मुझे हैदराबाद के कुछ एरियाज बताया, हाईटेक है, देन सिकंदराबाद है, तो मैं एक एरिया में हूँ और मैं चाहती हूँ कि मेरे वहाँ से आए. तो हमें अपॉर्चुनिटी की तलाश करनी होती है. जैसे कि आप आज यहाँ पे आए, एक प्लेटफॉर्म पे आए जहाँ पे आप आपकी आइडिया प्रेजेंट कर रहे हो, तो यहाँ पे क्या मिला आपको? अपॉर्चुनिटी. तो आपको ये देखना है कि मेरे बिजनेस के लिए वेयर आई एम गेटिंग द अपॉर्चुनिटी. और वो अपॉर्चुनिटी की तलाश में हमेशा हमेशा हमें तैयार रहना है. सो दैट इज वन मोर क्वालिटी विच एंटरप्रेन्योर्स नीड. नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट क्वालिटी विल सी? ये क्या है? कमिटमेंट. कमिटमेंट का मतलब क्या होता है? हिंदी में तो लिखा हुआ है ऐसे यहाँ पे, पर फिर भी कोई बता सकता है कमिटमेंट क्या होता है? नॉट यस, एंड द प्रॉमिस फॉर योरसेल्फ, दैट इज वन पॉइंट. सो हमें खुद से कमिटमेंट देनी है कि मैं जो मैं करना चाहती हूँ मैं उस चीज के लिए कमिटेड हूँ. इट्स नॉट अबाउट ओनली बिजनेस, हमारी डेली लाइफ में भी हम लोग क्या करते हैं, हमारे दोस्तों को कमिटमेंट देते हैं चलो हम लोग ट्रिप पे जाएंगे कल, राइट? और फिर हम लोग इन मोमेंट में क्या करते हैं, अपना प्लान कैंसिल करते हैं. होता है ना, बहुत बार होता है. इसमें क्या करते हैं हम लोग कि ठीक है दोस्ती है चलता है नेक्स्ट टाइम. बट यू नो एंटरप्रेन्योर का एक क्वालिटी होता है, जो आप बोलते हो उसको करना चाहिए. बस बोलना है और करना नहीं, इसमें क्या मतलब होगा? तो क्या है क्वालिटी? है जोर से सब लोग बोलो, आवाज नहीं आ रहा है. क्या चाहिए? और जोर से, आवाज ही नहीं आ रहा है मुझे. यस, सो कमिटमेंट इज क्वालिटी विच यू हैव टू बी डू फॉर योरसेल्फ. ओके, नाउ व्हाट इज दिस? ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है. यस नो, मैं करूं ना करूं, मैं जाऊं ना जाऊं, निर्णय शक्ति जो होती है ना वो हम लोग उसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं ना. मुझे जाना आज सुबह 10 बजे जाना है, जाऊं या नहीं, कुछ मिलने वाले जाऊं या नहीं, जो होता है ना यही चीज होती है. कि किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के टाइम हमें
डिफाइन होना चाहिए, मुझे करना है यस नहीं करना है नो, किसी ने फोर्स किया है? ये हमारी कमिटमेंट है, हमें चालू करना है, वी हैव टू स्टार्ट आवर ओन बिजनेस, वी वांट टू हैव दिस क्वालिटी, बट देन व्हाट वी डू? नहीं यार अच्छा है, जॉब ही अच्छा है, आई कैन गेट परमानेंट, मुझे मतलब मंथली आई कैन गेट इनकम और नहीं जॉब ही अच्छा है. हम लोग ऐसा सोचते हैं, नहीं आज नहीं, मैं दो दिन बिजनेस किया, तीसरे दिन नहीं आज कुछ बिजनेस में धंधा नहीं आज, चलो अब मैं वापस जाता हूँ, होता है ना ऐसा सोचते हैं हम लोग. तो ये क्वालिटी जो है ना, ये इसमें हमें खुद को ट्रेन करना है. वो कैसे कर सकते हैं? नॉर्मल चीज़ों से, आपके लाइफ में जो डेली डिसीजन लेते हो उससे स्टार्ट करो. जैसे कि कहीं पे जाना है, जाना है तो यस, नहीं जाना है तो मैं पुणे से आई ट्रैवल तेलंगाना हैदराबाद की वक्त, तो अगर मैं नो मेरा ऐसा था मैं ये भी ये मैं सोचूंगी ये मैं आऊँगी तो मैं यहाँ पे आती ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होता नहीं होता. तो यस कहने के बाद मैंने रिस्क लिया, मैंने सोचा मैं जाऊंगी, मैंने कमिटमेंट की और मैं आज यहाँ पे हूँ. वैसे ही आपको आपके लाइफ में एंटरप्रेन्योर बनना है, आइडिया है उसको आगे लेके जाना है, बट यू शुड बी ऑन अ पॉइंट यस एंड नो. एग्री? आपका चॉकलेट बना. ओके नाउ विल सी द नेक्स्ट क्वालिटी. अभी तक कितने क्वालिटीज पता चले? फोर या फाइव? कौन बता सकते हैं जल्दी से कौन से पांच क्वालिटीज थे? जल्दी जोर से, आवाज ही नहीं आ रहा है मुझे. राइट नाउ ओके द व्हाट इज क्वालिटी? संयम, पेशेंस. पेशेंस है हम लोगों में? है? एग्री करते हो? अच्छा तो ऐसे होता है ना कि अभी तब आएगा, तब स्टेशन स्टार्ट होगा, हम लोग कब से आके बैठे है? पेशेंस बहुत कम पेशेंस है हम लोग. हैदराबाद ट्रैफिक में देयर इज अ पेशेंस, बिकॉज या इट्स ऑफ टू यू दैट हैदराबाद ट्रैफिक इज वन ऑफ द पेशेंस टेकिंग टू अस. या तो हमारे बिजनेस को, हमारे आइडिया को पेशेंस देना बहुत जरूरी है. ऐसा भी हो सकता है जैसे कि इफ यू स्टार्ट समथिंग और आपको है ना पहले ऑर्डर ही नहीं आ रहा है. मैंने बैग मेकिंग का बिजनेस स्टार्ट किया बट मुझे पिछले एक महीने से ऑर्डर ही नहीं आया. अभी मैंने सोचा यार मुझे ऑर्डर नहीं आ रहा, मैं बिजनेस सोचेंगे हम लोग ऑर्डर. सो व्हाट विल डू? विल स्टॉप द बिजनेस, राइट? ऑर्डर नहीं आ रहा है, फिर मेरा ऐसे हो रहा नहीं यार, मैं आई एम गोइंग इन निगेटिविटी, राइट? तो पेशेंस क्यों जरूरी पता है? एक महीने बाद मैंने पेशेंस रखा, दूसरे महीने में मुझे ऑर्डर मिला, दैट इज फॉर 1000 बैग्स. क्या हुआ? वो कहीं पे गई, अपॉर्चुनिटी मिला, एक एग्जीबिशन में गई, किसी ने बोला अरे आई वॉन्ट टू ऑर्डर 1000 बैग्स मिले. अगर मैं वो छोड़ देती बनाना तो मेरे पास वो अपॉर्चुनिटी आता. तो ये क्वालिटी सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि आपको पेशेंस रखना है. नॉट अबाउट ओनली बिजनेस, अबाउट जॉब ऑल्सो. आप जॉब में जाते हो, काम करते हो और ऐसा भी होता है कि प्रोजेक्ट के लिए, इसके लिए अप्रूवल नहीं मिलता है. पता है कोई भी प्रोजेक्ट लेना हो तो इट टेक ऑलमोस्ट 2 to 3 months विद द एग्रीमेंट. अगर 3 महीने में पेशेंस नहीं रखूंगी और मैं छोड़ दूंगी उस लेट को कहाँ से? सो यहाँ पे माई भी धीमे धीमे जाना है बट पेशेंस रख के सक्सेस आता है. देयर इज अ फेलियर. ऐसा भी होता है कि बहुत सारे बिजनेस, मेरा खुद का फर्स्ट वेंचर मैंने जो 6 साल पहले स्टार्ट किया था वो बंद हुआ था. बिकॉज ऑफ माई फेलियर आई लर्न कि मेरी फेलियर की चीज़ें क्या है, बट मैंने उस पर गिव अप नहीं किया, मैंने उसको और अच्छे से आगे बनाया. होता है हमारे प्रोडक्ट्स में, हम जो चीज़ें करने हैं उसमें ऐसा हो सकता है कि हमें फेलियर आए, हमें नहीं मिले, बट वो चीज़ को हमें एंटरप्रेन्योर वही होता है जो फेलियर्स में आगे बढ़े. ओके नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट क्वालिटी? तो उसके लिए एक छोटा सा एक्टिविटी करना है सबको. ओके दिस इज वन ग्रुप एंड दिस इज सेकेंड ग्रुप. आपको क्या करना है, आपके ग्रुप में आई गिव यू 2 मिनट्स, आई हैव ओनली 5 मिनट्स, 2 मिनट देती हूँ मैं आपको. 2 मिनट में आपको करना क्या है, आपके ग्रुप में यू हैव टू डिसाइड वन सॉन्ग, एक गाना.
ठीक है, पहले आप डिसाइड करो, मैं बता दूं करना क्या है, पहले आप ग्रुप में डिसाइड कर लो। अच्छा, किसी ने आप हिंदी मूवीज देखते हो क्या? थोड़े बहुत देखते होंगे ना। दृश्यम देखा है? अजय देवगन का देखा होगा आप, दृश्यम मूवी तेलुगु में, ओके, बट देखा होगा ना। सो दृश्यम मूवी में होता क्या है सर, क्या बताइए थोड़ा सा, छोटा सा दृश्यम मूवी के बारे में बताइए। अजय देवगन हर चीज वो मूवी में देखते हैं। ओके, सो बेसिकली अभी उनका विजन देखो, उनको पता था क्या कि आगे वो जो बॉडी है उन्होंने पुलिस स्टेशन के नीचे रखा, ये कितना बड़ा विजन था ऐसा हमने सोचा था कि मतलब पुलिस एवरीवन इज फाइंडिंग दैट बॉडी, बट उसने कितना आगे का सोचा। सो सेम लाइक अ एंटरप्रेनर वी हैव टू थिंक फॉर द, हम लोग जो प्लान बनाते हैं तो हमें 5 साल का प्लान बनाना है, 10 years का प्लान बनाना है। 5 साल में आई वॉन्ट टू बिल्ड दिस काइंड ऑफ द मिशन, मुझे इतने बैग्स बनाने हैं, मुझे इतना प्रॉफिट करना है, फिर 5 साल के बाद हमें ब्रेकअप करना है उस चीज़ को। तो विजन जो है ना वो एक इम्पॉर्टेंट क्वालिटी है, आगे के बारे में पूरा तैयारी के साथ जाओ। पहला साल मेरा ये होगा, दूसरे साल में मेरे इतने प्रॉफिट होगा, तीसरे साल में मेरा इतने मार्केट लिंकेजेस होंगे, फोर्थ ईयर में आई विल हैव दिस मच अकाउंट्स। तो ये विजन हमें हमारे बिजनेस आइडिया के साथ हम जब प्लानिंग करते हैं उसमें ये देखना भी जरूरी है कि आप कितना आगे का सोच रहे हो। तो विजन इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट स्किल। व्हाट इज दिस इम्पोर्टेंट है? बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, हर चीज में हार्ड वर्क करना होता है, ट्रैफिक में गाड़ी चलाने में भी हार्ड वर्क है हैदराबाद में, राइट? सो हार्ड वर्क इज अ क्वालिटी विच यू हैव टू डील विथ। हमें प्रोडक्ट, हमें कोई बिजनेस कर रहे हैं उसमें अगर आप हार्ड वर्क करोगे नहीं तो टाइम पे डिलीवरी जाएगा नहीं जाएगा, ऑटोमेटिकली आपके कस्टमर लूज हो जाएंगे। तो इस वजह से वी हैव टू मेक श्योर दैट वी शुड हैव द वन क्वालिटी दैट इज हार्ड वर्क, कड़ी मेहनत से आगे बढ़ना। नाउ व्हाट इज दिस, हम लोग अपने लाइफ में कितना कॉन्सेंट्रेट करते हैं चीजों पे, करते हैं
करते हैं कॉन्स्टेंट प्रेस नहीं करते. खाना खाते समय हम लोग क्या करते हैं, मोबाइल पे किसका मैसेज आया, व्हाट्सएप आया, चैटिंग करते हैं. मॉम डैड से बात करते समय क्या करते हैं, मॉम डैड से बात करते हैं और इधर अपना चालू होता है व्हाट्सएप पे, राइट. कोई भी चीज आप 2 मिनट सुनो, 10 मिनट सुनो या 10 मिनट काम करो, बट गिव द फुल एकाग्रता. जो भी चीज करते हो पूरे दिन में, 10 मिनट भी जो भी चीज कर रहे हो, पर उसको एकाग्रता के साथ करना बहुत जरूरी है. अगर आपका उस चीज में ध्यान ही नहीं है ना, मत करो. तो एंटरप्रेन्योरशिप में अगर आपको आपके बिजनेस पे ध्यान ही नहीं देना, मैंने चालू कर दिया मेरा आइडिया, स्टार्टअप कर दिया, मैं उसमें ध्यान ही नहीं दे रहा हूँ, मैं मेरा कुछ और ही कर रहा हूँ, मेरे दिन के काम और वगैरह वगैरह फैमिली चीजें ये कर रहे हो, मैं बिजनेस को इग्नोर कर रहा हूँ, मेरे जो आइडिया है उसको मैं इग्नोर कर रहा हूँ, तो इससे क्या होगा आपका उस चीज पे नहीं होता. एग्जैक्टली. तो ये चीज वन ऑफ द क्वालिटी विच इज इम्पोर्टेंट. अच्छा, सबको सबसे अच्छा क्वालिटी क्या लगा टोटल क्वालिटीज में, जो आपको लगता है मैं कर सकता हूँ, ये क्वालिटी तो मेरे में है, ऐसा कौन सा है? पेशेंस. ओके. और हार्ड वर्क. और सर आपको क्या लगता है? रिस्क और कमिटमेंट. जैसे कमिटमेंट है आप पीछे से लीडरशिप. सर आपका आपका सर हार्ड वर्क. ओके. सो ये क्वालिटीज जो है ये हमारे, हमें अपनी एक क्वालिटी एटलीस्ट मेरे में तो रहना ही है. चलो बाकी क्वालिटीज आएंगे पर एक क्वालिटी तो मैं रखूंगा, ठीक है. ये क्या है? इट्स काइंड ऑफ वन फोकस, कॉन्सेंट्रेशन काइंड ऑफ फोकस. ये क्या है? इम्पोर्टेंट है. अगर मेरा बिजनेस, कोई हम लोग बिजनेस क्यों करते हैं? किसी चीज का प्रॉब्लम सॉल्व करने, किसी चीज को सॉल्यूशन. इस एरिया में मुझे कैटरिंग का बिजनेस करना है, मुझे लोगों को खिलाना है, मैं सॉल्यूशन दे रही हूँ, मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर रही हूँ. वहाँ मैं एक एरिया में मेरा आपका सपोज मुझे कुछ स्टार्ट करना है, एग्जाम्पल मैं ट्रैफिक का प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहता हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ. बहुत ट्रैफिक है बहुत ही हैदराबाद में, उसके लिए कुछ सोल्यूशन निकालना है. तो इट्स नॉट अबाउट इनोवेशन, बड़े प्रोजेक्ट. मैं नॉर्मल भी प्रोजेक्ट्स है, मैं बड़ा पाव बेच रहा हूँ, दैट्स ओके. बट आप किसी चीज का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, ये चीज आपके बिजनेस में दिखना बहुत जरूरी है. व्हेन यू गिव द प्रेजेंटेशन आल्सो टुडे, ये चीज याद रखना कि आपके प्रेजेंटेशन में ये दिखे कि आप किसी चीज का एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, ठीक है. ये क्या है? एग्जैक्टली. इनिशिएटिव ही नहीं लिया तो बिजनेस आगे बढ़ेगा कैसे? तो इनिशिएटिव इज वन ऑफ द वन क्वालिटी. जो आपने आज इनिशिएटिव लिया, आप यहाँ आए, बिजनेस आइडिया, तो दिस इज वन ऑफ द इनिशिएटिव व्हिच आर टेकिंग टू स्टार्ट योर ओन थिंग. तो इनिशिएटिव इज वन ऑफ द क्वालिटी व्हिच यू नीड. ये क्या है? फ्लेक्सिबिलिटी. हमें फ्लेक्सिबल रहना चाहिए. हमारे साथ अलग अलग लोग जुड़ने वाले हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे कुछ बच्चे, अलग अलग लोग हैं. हर किसी के साथ फ्लेक्सिबल रहना जरूरी है बिजनेस करना है तो. नहीं, मैं बस मेरा ये है कि मुझे मेरा प्रोडक्ट जो वुमेन्स के लिए, मैं वुमेन से बातें नहीं करूँगा तो कैसे बेच सकते हैं, राइट. सो अपना टारगेट मार्केट जो है उनके साथ फ्लेक्सिबल रहना बहुत जरूरी है, और खुद के साथ भी फ्लेक्सिबल रहना बहुत जरूरी है, खुद को टाइम देना जरूरी है. सो दैट इज वन क्वालिटी विच वी नीड. ये क्या है? नेवर नेवर जोर से सब लोग नेवर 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 गिव अप. मानते हो ना? और असफलता का बोले असफलता से डर नहीं लगना चाहिए, ठीक है. मैं फेलियर हूँ, मैं कुछ मेरा मेरे पता है ना मेरा स्टोरी, तो असफलता से फेल हमें नहीं डरना है. नहीं हुआ चालू, नहीं प्रॉब्लम हुआ, हम लोग उसमें और सॉल्यूशन ढूंढेंगे, पर उसमें लड़ेंगे, गिव अप करेंगे, राइट. यस. ओके. सो दिस इज दिस थिंग व्हिच वी डिस्कस टुडे, दैट इज क्वालिटीज जो एंटरप्रेन्योरशिप में होनी चाहिए. तो ये क्वालिटीज सब, मैं चाहती हूँ कि आप सब एक क्वालिटी को आगे लेके आगे बढ़े, ठीक है. तो एक बार फिर से सब क्वालिटीज बताएंगे एक एक करके. तो चलो आप बताइए क्वालिटी जो आप लेना चाहते हो.
पेशेंस, आप पेशेंस के साथ हो, राइट? आप बताइए, प्रॉब्लम सॉल्विंग, ओके, और आइडिया, इंग्लिश, ओके, क्वालिटी, और आप लीडरशिप, आप कॉन्फिडेंस, आप सर हार्डवर्क, आप इनिशिएटिव, आप ओके नाइस, और आप क्या क्वालिटी, विजन, आप जोर से यार आवाज ही नहीं है, नेशनल क्या, यस हार्डवर्क, और आवाज इधर से, नॉट अफ्रेड ऑफ फेलियर, वेरी नाइस, हार्डवर्क, कमिटमेंट, आपको कौन सा क्वालिटी चाहिए, हार्डवर्क एंड आप सर, आप हार्डवर्क, ओके सर, आप हार्डवर्क, आप पीछे क्वालिटी कौन सा लेना चाहते हो, पेशेंस, आप जो आप बिजनेस प्लान, अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन में, तो आप बिजनेस प्लान कैसे करते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है, ओके देन, थैंक यू सो मच, हम लोग आगे बढ़ते हैं, किसी को क्वेश्चन अबाउट द क्वालिटीज, कुछ पूछना है, यस, कौन सी, yeah, that is one of the quality which you should have, but that is, you know, this, that is your very individual quality which you have to build in your capacity, which you can put that also. अब आपके हिसाब से और qualities भी add कर सकते हो जो आपको जरूरत है, जिसकी मुझे technical knowledge की जरूरत है, so that is also one quality भी चाहिए, मेरा product information मुझे जरूरी है, इसके बारे में मेरी quality आना जरूरी है, तो ये सब जो quality भी वो आपकी आगे towards business plan. तो हम लोग जब बिजनेस प्लान डिस्कस करेंगे तब वील अंडरस्टैंड मोर अबाउट दिस. नमस्ते ऑल, ये अभी हमारा एक सेशन यहाँ पे जो था वो क्वालिटीज के बारे में था, अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे. Last year, I hope you guys have really got a deep insight about what is actually entrepreneurship, right?